गेमर, थैंक यू सो मच फॉर द स्पॉन्सर। वेलकम टू द स्ट्रीम मेरे भाई। आराम भाई, हेलो भाई। Super chat received. हेलो Thank you for your number. हेलो हेलो Super chat received. हेलो डायनामो भाई, बहुत हेलो बड़ा फैन भाई, हूँ आपका। थैंक यू ब्रो। हाँ भाई भाई, मैंने सोचा नहीं था कि टीम में आएगा तो कभी हाँ ऐसे ही रैंडम रैंडम खेलना स्टार्ट करते हैं एक मैच। ऐड फ्रेंड कर लेना मेरे को। मेरा तो रिक्वेस्ट फुल है भाई, मैं नहीं कर पाऊंगा आपको ऐड। भाई मेरे को प्लीज। Super chat received. और एनिमीज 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 यहाँ पे एनिमीज है। हाँ हाँ भाई ये प्रणव जो है इसके माइक से बहुत आवाज़ आ रही है। हाँ, आवाज आ रही है। ठीक है मतलब नाइस। उसके उसके माइक से बहुत आवाज अरे एक नंबर पे क्यों ना एक नंबर पे जातो आज हम सब छोड़ सॉरी गाइस, मुझे म्यूट करना पड़ेगा आपको। सामने बंदे गाइस, वेयर हाउस के अंदर। रश करने जा रहा हूँ, एक को नॉक कर दिया, दोनों वेयर हाउस में से। Thank you for becoming a member. आ रहे हो आप लोग? शॉटगन लेके आ जाओ। इनका अब एक ही बंदा बचा है जो रेड बिल्डिंग में भागा था, 345 नॉर्थ साइड में। ओके, थोड़ा सा केयरफुल रहना बस। भाई ये सब लूट लिया। तो भी लूटने की शक्ति कुछ ज़्यादा ही अच्छी है। Super chat received. मार देंगे तेरे को भाई, मार देंगे। मैं बोला ना मार देंगे। सब कुछ नया चाहिए यार, पबजी में बोर हो जाते हैं भाई। देखो ऐसा नहीं कि मैंने ट्राई नहीं किया, मैंने बहुत ट्राई किया, एपेक्स खेला, सब खेला, बट बंदे वहाँ पे स्ट्रीम पे आके एक ही चीज़ बोलते हैं कि पबजी मोबाइल। लाइक उस गेम में जो चीज़ बात करनी चाहिए वो चीज़ छोड़ के सब के सब पबजी स्पैम करते रहते हैं। दिन मतलब पूरा स्ट्रीम 2 घंटा स्ट्रीम करूँगा, 2 घंटा पबजी स्पैम होगा वहाँ पे। बट कोई नहीं यार, हम और ट्राई करेंगे, कोई दिक्कत नहीं। पूरा के बारे में बहुत बुरा रहे हैं, बोलने तो यार फ़र्क क्या पड़ रहा है, बोलने से क्या हो गया, मतलब फ़र्क नहीं पड़ता है। कहावत सुनी ना, कुत्ते भौंकते हैं भौंकने दो, अपने काम पे फोकस रखो बस आप। अरे मैं पहले अंदर आया ब्रो।
ये भाई वेस्ट दे दे, पहले ही हेलमेट वेस्ट किसी और का मार के लिया हूँ। थैंक यू सो मच फॉर द स्पॉन्सर। श्रेयस हाइड्रा की टीम टूर्नामेंट में कौन सा टूर्नामेंट? PMCO में है, PMIS में थी, 5 पॉइंट से क्वालिफाई करने के लिए रह गई फाइनल्स के लिए, और PMCO में फ़िलहाल के लिए है। देखते हैं अभी PMCO में परफॉर्मेंस कैसा रहता है। बेस्ट ऑफ लक सभी को, जितनी भी टीम्स पार्टिसिपेट करने वाली है या कर चुकी है। Super chat received. What games do you have? Right now I have PUBG, PC, then Apex, बहुत सारे गेम्स हैं लेकिन अपडेटेड नहीं है। Super chat received. एंड पीछे मैंने मेरा स्टीम अनइंस्टॉल कर दिया था जब पूरा PC फॉर्मेट किया था, सो बहुत सारे गेम्स मैंने इंस्टॉल नहीं किए। गाड़ी है गराज के अंदर। शाम की स्ट्रीम पे हम फेक डायनामो कर सकते हैं, शाम की स्ट्रीम पे, लाइक गारंटी नहीं है बट स्टिल मैं ट्राई करूंगा। आज संडे भी है, आज संडे के टाइम शाम में सब फ्री भी रहते हैं और लाइक काफ़ी अच्छी पब्लिक मिल सकती है हमें खेलने के लिए, तो हम ट्राई करेंगे। ओके लॉल, एक बंदे ने अपना पूरा टीम नेट से मार दिया, देखो लेफ्ट साइड में पूरा लिख के आ रहा है। एक बंदे ने अपना ही टीम सबका पूरा का पूरा नेट से उड़ा दिया भाई, जहर बंदे। कस्टम बनाएंगे 2 बजे, अभी तक 2 बजे नहीं मेरे ख्याल से, शायद 1 या 1:30 बज रहा होगा। तो जैसे ही 2 बजे हम कस्टम क्रिएट कर लेंगे एंड आप आके खेल सकते हो मेरे साथ। Super chat received. ऑप्स बच गया। जमीन अभी कुछ प्लान्स चल रहे हैं अच्छे खासे, तो देखते हैं क्या होता है आगे। Super chat received. भाई बहुत लैग हो रहा है। कोई गन, कोई ऑटोमेटिक गन, AKM, स्टार LM4 कुछ भी नहीं है। ओके ड्रॉप पे चलते हैं। Super chat received. ड्रॉप पे जाना खतरे से खाली नहीं है, मैं जानबूझ के ड्रॉप पे जा रहा हूँ, शायद कोई अच्छी गन मिल जाए, लेकिन वहाँ पे एनिमीज भी हो सकते हैं। एनिमीज है तो मेरे पास Thank you for 70 becoming a बुलेट्स है member. और M16 बर्स्ट वेपन है। देखते हैं क्या होता है। Super chat received. Sorry, my bad. लैग तो नहीं हो रहा है, गाड़ी यहाँ छुपा रहा हूँ मैं। अरे चल। Super chat received. MK14 है, not my type of gun. Oh, solid flare drop है। Thank you for becoming a member. Thank you for sponsor. Welcome to the stream. Oh, बंदे आ गए। यार ये Super बहुत chat लैग हो रहा है मेरा। received. मैं देख भी नहीं पाया वो बंदा कहाँ गया। Super chat received.
अरे इधर ही है वो। वो जा रहा है। आओ चलते आगे। सामने एनिमी है, आ जाओ ब्रो, रश कर देते हैं इसको। सोलो बंदा है। ओके दिखा मुझे। लेफ्ट वाली हाउस इज सेकंड बिल्डिंग। Good job. Good job, good job. I have uninstalled my PUBG Mobile. Why? अरे ड्रॉप दिख गया। क्या टाइम पास PUBG Mobile बहुत अच्छा है। लाइक अगर आप पूरा काम वाम खत्म करके आ रहे हो, अपना स्ट्रेस बस्टर गेम, लाइक काफ़ी अच्छा है। एक गेम खेलो, 2 गेम खेलो, करो, मज़े वाले गेम है। ड्रॉप कहाँ है? ड्रॉप किया नहीं, इसमें ड्रॉप करेगा ही आगे। Game show, hi PUBG ban in district Rajkot, big fan. Dave, I'm good bro, how are you? And PUBG ban, I know यार। Super chat received. क्या कर सकते हैं हम? कुछ नहीं कर सकते। या तो ड्रॉप करके आ गया है। हाँ करके आ गया। ओ क्या तगड़ा लैग हो रहा है, क्या तगड़ा लैग हो रहा है, बहुत तगड़ा लैग हो रहा है। यहाँ पे शायद एनिमीज हो सकते हैं। कोई घोड़े गोपाल लूटने नहीं आया? ये कुछ हजम नहीं हो रही मुझे बात। Super chat received. कोई भी घोड़े गोपाल लूटने नहीं आया। क्या सीन है भाई? अरे ड्रॉप। फाइनली एक ऑटोमेटिक गन मिली मुझे।
बस 1 मिनट देना यार, मेरे आंखों में कुछ चले गया है। Super One chat game with received. Soul Moital एवरो से मैं भी नहीं खेल सकता क्योंकि उसका स्क्वाड अभी ऑलरेडी ऑनलाइन होगा। एंड आज भी सब्सक्राइबर गेम्स हम लोग खेल रहे हैं, सो आज का थीम ही कुछ अलग है। You're using smooth graphic settings? No, I'm not using smooth graphic settings. I'm using HDR, I guess. अरे यहाँ पे रानी पड़ी है अपनी, ले लो guys. अरे Super chat received. ओप्स, मैंने कंपेंसेटर फेंक दिया गलती से कहीं। अरे भाई भाई भाई, I got आपके माइक से तो बहुत आवाज आ रही है। प्रणव, आज में सत्य मुझे लगा वो अब सही है। म्यूट कर दिया है नंबर 2 को। अरे डायनो भाई एक्स्ट्रा स्कोप है। नहीं ब्रो, 4x था ऊपर। अगर बता रहा हूँ 4x कहाँ फेंका मैंने। एक काम करो, यहाँ से ये देखो, यहाँ पे 4x है। Enemies ahead. ओके, वहाँ पे ऊपर ढूंढो, थोड़ा मिल जाएगा। आपके पास कौन सा स्कोप है? मेरे पास 6x है, 6x है मेरे पास। 8x चाहिए आपको? दे दो। अच्छा ये 8x भी। ये लो। डीपी और M416 डैमेज के लिए डीपी, बाकी स्टेबिलिटी और नॉर्मल फायर के लिए M4। तो जोन में आ जाओ, सामने गाड़ी है आपके, जस्ट सामने गाड़ी है यहाँ पे। Super chat received. ओम की स्किन मैंने अभी तक खरीदी नहीं है यार। ओम की उधर जाओ भाई, उधर जाओ। जोन में आ चुके हैं हम लोग। जोन के सेंटर में तो नहीं है, बस पास में ही है। सामने घर में बंदे हो सकते हैं यहाँ पे। लैग हो रहा है, बहुत तगड़ा लैग हुआ मेरा गेम अभी। आसपास एनिमीज आ रहे हैं या आ चुके हैं, थोड़ा केयरफुल रहना। हमारा आवाज आ रहा है? हेलो हाँ भाई, आवाज आ रहा है ना डायनामो भाई? आ रहा है यार, आपका आवाज आ रहा है। Super chat received. ब्रो आप स्ट्रीम देख रहे हो ना, स्ट्रीम का आवाज पूरा कम कर दो। हाँ भाई, स्ट्रीम देख रहे हैं ना, थोड़ा आवाज कम करो ना उसको। आवाज पूरा म्यूट कर दो ना, आवाज पूरा म्यूट कर दो।
I love you brother. Thank you so much Ajay Sadunke. Love you too bro. Guys आसपास enemy है. भाई हाँ लैग हो रहा है। लैग तो मेरा भी बहुत हो रहा है. किसी को M249 चाहिए? ड्रॉप पे M249 है. नहीं चलेगा। आया देख हो रहा है एनिमी। कहाँ है? मार्क करना फटाफट. वन डाउन. मैं नेट करेंगे यहाँ से. ठीक है नेट करेंगे यहाँ से. थोड़ा सेफ रहना, मारना मत. हाँ शॉट आई थिंक सो ऑल डेड है. खत्म भाई खत्म। नाइस गुड जॉब गाइस, गुड जॉब. कभी भी आपको एनिमीज दिखते हैं ना, नाइस। कभी भी एनिमीज दिखते हैं ना, पहले स्पॉट कर देना. पहले मारना मत स्टार्ट करना. अगर आपका हाँ, स्क्वाड ठीक है। एक साथ मारेगा तो ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा. अगर आप सोलो मारोगे तो इतना इम्पैक्ट नहीं पड़ता है. हाँ अरे एक मिनट देना, मेरी आंखें बड़ी जल रही है. पर कहाँ चले गया आंखों में? क्लास को लगाऊंगा कुछ नहीं। भाई डायनामो Super chat हाँ ब्रो. received. ये सुपर चैट में वाला सच में पैसे मिल रहे? क्या? वो सुपर चैट 40 रुपीज वो क्या हो रहा है? लाइव देखते हैं ना स्ट्रीम। हाँ तो उसमें से 35-40% के आसपास यूट्यूब काट लेता है. अच्छा ठीक है। नाम पूछ। नाम डायनामो भाई आपका असली नाम क्या है? आदित्य. आदित्य ओके। आप कहाँ रहते हो? मुंबई ब्रो. मुंबई ओके। Hey, what's up, Hitat? Thank you so much for the chat. Thank you, bro, Hitat. आज यहाँ पे एक घर होता है, यहाँ पे बंदे हो सकते हैं. हाँ ठीक है मेरे पीछे ही हो। भाई फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करना यार। ब्रो मेरे पास अभी फिलहाल स्लॉट नहीं है, सच्ची बता रहा हूँ. बस बहुत सारी फ्रेंड रिक्वेस्ट आ जाती है ना, तो मैं इनके काफ़ी लोग ऐड करता हूँ, देन नेक्स्ट डे दूसरे लोग ऐड करता हूँ. आपको ऐड करके फ़ायदा नहीं, बिकॉज मुझे नेक्स्ट डे आपको रिमूव करना ही पड़ेगा. ठीक है चलो ठीक है। थोड़ा सेफ रहना, आगे बढ़ने से पहले एनिमीज हो सकते हैं. ओके एनिमीज है. स्क्वाड हाउस में एनिमी है, स्क्वाड हाउस में एनिमी है. बंदा बाहर आया. एनिमी सर यप. ब्रो आपका प्रॉब्लम क्या है यार? पहले ही मारना स्टार्ट कर देते हो. एनिमी अपनी पोजीशन रिवील क्यों कर देते हो ब्रो? मैंने नहीं मारा। जिसने भी मारा है पहले ही पोजीशन मार के रिवील मत किया करो. अगर एक को नॉक करते फिर हम आराम से रश करते थे. तो आपने फायर करते अब उनको मालूम पड़ गया हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे. अब वो लोग एकदम आराम से खेलेंगे, कवर में रहेंगे. अब आ जाओ नेट करते हैं. अब नेट करने के अलावा कोई अपने पास चॉइस नहीं. आ जाओ. हाँ ठीक Enemies है। ahead. ये नंबर 2 ने मारा शायद। गलत खेलता नंबर 2. मैं तो वेट ही कर रहा था आप मारो वरना मैं मारता हूँ। लो भाई. नाइस शॉट यार। चलो चले चलते हैं. अभी नॉक हो चुका है वो नेट से मेरे. जल्दी आगे बढ़ो, मैं एक और नेट कर रहा हूँ आप लोगों के लिए. हाँ ठीक है ठीक है। गाइस चलो, गाइस कम ऑन. Super chat
Received. वो आपको रिवाइव हो जाएगा, कोई फायदा नहीं होगा आपको फिर ये करने का। Thank you for becoming a member. अबे नीचे नेट कौन किया? अरे आपने नीचे नेट क्यों किया? ऊपर ही कर रहा, सॉरी ऊपर ही कर रहा था, नीचे आ गया नेट, सॉरी सॉरी। कोई नहीं कोई नहीं, मैं इनको रिवाइव करके आता हूँ। मैं भी आता हूँ। ऊपर और है क्या? और है क्या? आपने मारा नहीं क्या उसे? नहीं, मेरे को पीछे से मारा। थोड़ा केयरफुल, थोड़ा केयरफुल, थोड़ा केयरफुल। गुड जॉब, खत्म खत्म खत्म। गुड जॉब, गुड जॉब। मारो एक कट रन से गया थे। आहो पाछे ऊपर नीचे करते हैं मारो मैच। अंकन गेमिंग, थैंक यू सो मच फॉर द स्पॉन्सर ब्रो। हाँ ना, नेट में पड़ी। ये जूते का नंबर भाई मेरे जूते का नंबर होगा 10 11 10 तो होगा कम से कम। ओके, सामने एनिमीज है अपने। एक बगी पार्क है यहाँ पे। ये बगी स्पॉन नहीं है बिल्कुल भी। हाँ देखा देखा। आप बोलना तब मैं शूट करना चालू करूँ, कोई दिक्कत हो। जैसे अगर आप हमेशा तभी शूट करना जब आपको पूरा गारंटी कि आप उसको नॉक कर सकते हो। हमेशा तभी शॉट लेना। अपने टीममेट को पहले पोजीशन बता देना कि यहाँ पे एनिमीज है। एक साथ आप शॉट लोगे, एनिमीज जल्दी नॉक होगे ना, आपको पुश करने में थोड़ा प्रॉफिट मिलेगा। मेरे को दिखा Enemies ahead. और हेडशॉट मार उसको। Nice. आप भी मार सकते थे, आपके पास भी स्नाइपर है ना, आप भी मार सकते थे। अगर आपको प्रॉपर लगता है कि आप हेडशॉट मार के खत्म कर सकते हो तो फटाफट मार दिया करो। हाँ कुछ नहीं, मैंने मतलब बोला। अगर आपको लाइक प्रॉपर पता है कि आप कंफर्म हेड दे दोगे, मार दोगे, तो ऐसा करना, अदरवाइज नहीं करना। हाँ ठीक है। चलो जोन में चले। हाँ चलते हैं। Super chat received. 3 ही लोग बाकी। आसपास देखते रहो, आपके घरों में बंदे हो सकते हैं मेरे हिसाब से तो। हाँ ओके, मुझे बंदा दिख गया टावर के पास से आ रहा है 110। ओके 110। हाँ ठीक है। 110 टावर के पास से आ रहा है वो। वो देखो ओपन भाग रहा है वो। एक साथ शॉट लेते हैं गाइस। शॉट है। हाँ दिखा। बॉडी जल्दी मार, जल्दी बॉडी मार। बहुत प्यारा, गुड जॉब। हाँ बॉडी पे मारा। हाँ मैं नॉक कर दिया उसे। नाइस शॉट। बिकॉज एक ऑम की बुलेट से वो नॉक नहीं होता ना, इसलिए मैंने आपको बोला कि एक शॉट मारो बॉडी पे। हाँ गुड नाइस। थोड़ा लेफ्ट आ जाते हैं अपन, रिच पे कवर लेते हैं। उसको रेप मिलने वाला है, मैं लेफ्ट से जा रहा हूँ। वहां तक नेट नहीं कर पाऊंगा तो मैं रैंडम स्प्रे करने की कोशिश करता हूँ। किसी और ने किल ले लिया शायद। Super chat received. डायनामो ना कपड़ा था। हो रहा घर में दिख रहा है। ब्रो सर रैप करो, मैं स्नाइप कर रहा हूँ। नीचे जो वन नॉक। शॉट यार। आप रैप करो इसे जल्दी गाइस। हाँ ठीक है, सॉरी मैं बताऊँ। अरे शिट, गलती हो गई। मैं जाना चाहता।
ओह यार मजा आ गया भाई, मजा आ गया। नाइस गेम। नाइस गेम मजा है आपको I'm tired of carrying you.